अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सामा इलेक्ट्रॉनिक्स। और आज का हमारा टॉपिक है नॉइज़ कैंसलेशन का। बेसिकली ये आवाज़ पे ज़रा गौर दें। ठीक है, यहाँ अगर स्पीकरों वाली साइड पे देखें तो ठीक हो गया। अब ये आवाज़ आती है इनकी नॉइज़ की वजह से। बेसिकली ये होता है इधर स्पीकर के अंदर ये नॉइज़ की प्रॉब्लम आती है। अब मसले मसाइल जो हैं वो ये बने हैं कि ये नॉइज़ ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। तो प्लान किया कि इसका मसला हल करने की कोशिश करें। फुल ट्राइयाँ की, इवन दो ये जो MP3 ब्लूटूथ MP3 के साथ ये लगती है 7805 का, इसके साथ भी फुल कोशिश की है एक ब्रिज लगाने की। ब्रिज लगा के प्योर DC की जाए, लेकिन ये मसला हल नहीं हुआ। और एट द एंड ये मसला हल किस तरीके से हुआ, ये लें जी। ठीक है, अब ये मसला हल हुआ है अलग से एक MP3 लगा के चेक कर रहा था, तो उस MP3 का भी ये देखें आवाज़ ख़त्म हो गई। ठीक है, कोई आवाज़ नहीं आ रही, आवाज़ ख़त्म हो गई इसके थ्रू। अब ये MP3 जैसी बंद होती है तो ये आवाज़ आना शुरू हो जाती है, बट जैसी MP को ऑन करते हैं, Power on. Pairing. Connected. ठीक है, आवाज़ ख़त्म, बिल्कुल ख़त्म। जाहिर है जैसे ही आप अपना एम्पलीफायर ऑन करेंगे आपकी MP3 तो ऑन होनी होनी है, सिंपल सी बात है। तो वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन ये है कि बेशक MP3 आपकी ऑन होनी है, लेकिन आवाज़ ख़त्म हो रही है, जबकि वो भी MP3 ऑन हो रही थी। ठीक है, वो MP3 थी ये वाली। तो अब वो भी MP3 ख़त्म होनी थी, लेकिन उसकी आवाज़ नहीं ख़त्म हो रही थी उस MP3 की। वजह सबसे बड़ी क्या वजह बनी ये, अब प्योर DC सप्लाई जब मिलती है जिसके अंदर किसी भी किस्म की ज़रा सी भी AC की पल्स नहीं होती है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि यहाँ के पे है ना, अब ये देख रहे हैं मैं जैसे मर्जी हाथ लगाऊं कोई आवाज़ नहीं कर रहा, हत्ता कि ये इस टाइम एक्टिव है पेड। क्या वजह है कि प्योर DC सप्लाई इसको मिल रही है, जिसकी वजह से आगे किसी भी किस्म की AC की पल्स नहीं आ रही है। जब भी कोई चीज़ चलाता हूँ बेहतरीन चल रही है, कोई आवाज़ नहीं आती, ज़रा भी नॉइस नहीं है। लेकिन जब भी इसको अगर मैं इनके थ्रू चलाने की कोशिश करता हूँ तो नॉइज़ दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। तो अब प्योर DC करने का ब्लूटूथ तो कैसे ज़ाहिर है इसको बैटरी के साथ तो नहीं हर वक्त कनेक्ट रख सकते। तो कोशिश करते हैं अब इसकी प्योर DC को कवर करने के लिए भी कुछ करें अलग से, ताकि काम इसका चल पड़े। अदरवाइज़ ये है कि ये एक हैसल रहेगी, टेंशन ही रहेगी। लेकिन यह है कि एक आपको बता दूं कि ये नॉइस ऐसे ख़त्म नहीं होती है। आपको यहाँ वाली साइड से कवर करने के लिए आपको ब्लूटूथ को या कोई भी आपका जो MP3 का सोर्स है उसको प्योर DC पावर सोर्स देना ज़रूरी है। अगर ज़रा सी भी AC की सब पल्सेस आना शुरू हो गई तो ये मसला क्रिएट कर देगी और फिर आवाज़ करना शुरू कर देगी वी वी करके। ठीक है, जैसे ही अब इसने MP3 ने खुद ही कवर किया हुआ, लेकिन जैसे इसकी पावर ऑफ करूँगा Power off. ये ले इसकी आवाज़ आना शुरू हो जाती है। सो इस चीज़ को कवर करने के लिए तो बड़े आराम से ये किया जा सकता है कि इसकी पावर को Power on. Pairing. Connected. इसकी पावर को बड़े आराम से उसके साथ कनेक्ट कर दिया जाए अपना ब्लूटूथ के साथ। जैसे ही आप इसकी इनपुट को कनेक्ट कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली ये सारा का सारा मतलब कवर कर जाती है। और सिर्फ यही ब्लूटूथ नहीं, वो दूसरी वाली ब्लूटूथ को भी कवर कर जाती है। ये तो इसलिए सिर्फ टेस्टिंग के लिए यहाँ पे लगाया हुआ था और ये इस तरीके से ख़त्म हो जाता है। सो सबसे बड़ी प्रॉब्लम, बहुत सारी मैंने वीडियोस देखी लेकिन एक ही चीज़ थी कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो है ये। अब इसको परमानेंट सोर्स कैसे बनाना है इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि इसका हल कैसे निकाला मैंने फिर। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।